हम जिस जड़ी बूटी के बारे में बताने जा रहे हैं वो आप लोग सर्दी और बरसात के मौसम में ले लें। जब भी आपको सर्दी खांसी जुकाम हो, और वो जड़ी बूटी का नाम है काकड़ा सिंधी। कहीं मिल जाए तो छोड़ना मत, नसों में जान फूंक देगी ये पहाड़ी जड़ी बूटी। और ये जड़ी बूटी पाई जाती है पहाड़ों में। अब उसके बाद हम आपको एक कहानी बताते हैं कि हम गए हिमालय घूमने, तो वहाँ पे किसी को हो गया खांसी जुकाम। तभी हमने अपने दोस्त को बोला क्या हाल है। वो बोला क्या करूँ, अभी तक खांसी आती जा रही है, नाक से पानी भी निकल रहा है। अरे राम, इतना जकड़ा हुआ है, मेरा गला बोला भी नहीं जा रहा है। अब मैं क्या करूं। मैंने बहुत सारी दवाई दी पर फिर भी कुछ फ़ायदा नहीं हुआ। तभी हमने उसको काकड़ा सिंधी का काढ़ा दे दिया और वो तो तबीयत इतनी अच्छी हो गई। वो तो बिल्कुल भागने लगा, दौड़ने लगा, और फिर उसके बाद उसका गला भी साफ़ हो गया। बोला अरे वाह, क्या अच्छी जड़ी बूटी आपने मुझे दे दी। इसलिए काकड़ा सिंधी, जब भी किसी को जुकाम हो और कुछ भी हो, कोई भी सांस की बीमारी हो, प्रॉब्लम हो, उसके लिए काकड़ा सिंधी ले। काकड़ा सिंधी के बारे में रामदेव जी ने भी इंडिया टीवी में 8 बजे वाले शो में बताया है। ये बुखार, सांस संबंधी समस्या, सर्दी खांसी आदि बीमारियों की चिकित्सा में किया जाता है। यह कड़वा, गर्म, सूखा, कफ और वातों को कम करता है। प्याज, हिचकी, उल्टी, अतिसार, रक्त पित्त, बाल रोग को दूर करने में मदद करता है। इसको सेहत के साथ लेने से सांस की बीमारियां दूर होती हैं। इसको कैसे लेना है वह अपने डॉक्टर से पूछ लें। ये स्कर्वी, काकड़ा सिंधी का काढ़ा बनाकर गरारा करने से स्कर्वी के लक्षण में राहत मिलती है। बलगम के कारण होने वाली उल्टी से राहत दिलाने में फ़ायदेमंद है। त्वचा की बीमारियों में भी लाभदायक है। बच्चों के रोगों में भी लाभकारी होता है। अब ये भारत के हिमालय में ही पाया जाता है। अब हम आपको कुछ अपना वीडियो ख़त्म करने के पहले कुछ अच्छे स्लोगन बताएंगे। अब हम आपको बताएंगे कुछ स्लोगन। प्राणायाम और योग से रचो नया इतिहास। प्राणायाम और योग से रोग न फटे पास। कभी साथ बैठो तो कहूँ कि दर्द क्या है, अब यूं दूर से पूछोगे तो खैरियत ही कहेंगे। कभी साथ बैठो तो कहूँ कि दर्द क्या है, अब यूं दूर से पूछोगे तो खैरियत ही कहेंगे। ये वीडियो कैसा लगा, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। और आप राइट बटन में जाके राइट का बेल बटन दबा के हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए।